के सामने एक वॉशिंग मशीन ऑटो सेमी वॉशिंग मशीन है। ये हमारा स्पिन मोटर है और ये हमारा वॉश मोटर है। अब इसका कनेक्शन हम देखते हैं कैसे होता है। ये इसमें ये कॉमन है, ये स्टार्टिंग और रनिंग का तार है। इसमें ये कॉमन है, ये स्टार्टिंग और रनिंग का तार है जिससे कैपेसिटर जुड़ा होता है। ये देखिए इसमें स्टार्टिंग और रनिंग में कैपेसिटर जुड़ रहा है। इसमें भी देखिए ये भी स्टार्टिंग में कैपेसिटर और रनिंग स्टार्टिंग जोड़ रहा है। देखिए ये वॉश टाइमर है। ये देखिए ये दोनों जो पीला और लाल तार है ये हमारा रनिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग में जाएगा, और ये हमारा मेन सप्लाई का तार है ये काला वाला, और ये हमारा बजर का तार है। और यहाँ देखिए ये बजर इसमें जुट गया है। ये देखिए ये स्पिन टाइमर स्विच है, ये देखिए इसके कॉमन को जोड़ दिया गया है, और इसी कॉमन में ही बजर के एक तार को जोड़ा जाएगा। ये देखिए ये दोनों सप्लाई के तार को बाहर निकाल देते हैं। ये देखिए ये कंडेंसर है। ये बजर के एक तार को स्टार्टिंग से दे दिया गया है। ये मेन सप्लाई का तार निकाल लिया गया है। ये मेन सप्लाई का तार है, ये एक है, ये यहाँ से इसका कनेक्शन है। सभी कॉमन को एक साथ जोड़ लिया गया है और रनिंग को एक साथ जोड़ लिया गया है।